अस्सलाम वालेकुम डियर व्यू डिजिटल वन शॉप की तरफ से आज मैं आपके लिए मोबाइल चार्जिंग के लिए एक अडाप्टर लेकर आऊँ वैकॉम का। ठीक है जी, बहुत ही प्यारा है अडाप्टर है, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। आइए जी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये देख सकते हैं आपके सामने वॉकमैन का ऑफलाइन फ्रीज है, 10 वाट है, ओरिजिनल 2.8 ड्यूअल यूएसबीज है, न्यू डिज़ाइन के लिए। ये देख सकते हैं ओरिजिनल अडाप्टर है, WOK डिज़ाइन। उम्मीद करते हैं जी वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। जिसने लेना है वो हमारे साथ व्हाट्सएप पे कॉन्टेक्ट